हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखेंगे हैदराबादी चिकन 65 विथ ग्रेवी, जिसकी रेसिपी मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और अब देखते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। और अगर आप मेरी चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ के साथ मैं आऊँगी। और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चिकन को करेंगे मैरिनेट, जिसके लिए हमें चीज़ें चाहिए 250 ग्राम्स बोनलेस चिकन, एक अंडा, टर्मरिक टर्मरिक पाउडर, सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, कॉर्नफ्लावर एंड पिंच ऑफ रेड कलर। सो चलिए देखते हैं हमें इसे मैरिनेट कैसे करना है। सबसे पहले हम चिकन को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब उसमें हम नमक ऐड करेंगे, हल्दी, रेड चिली पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, कॉर्नफ्लोर, a pinch of red color, और अंडा। अब हमें इसे अच्छे से मिला लेना है। तो ये हमारा चिकन मैरिनेट हो गया है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए रख देना है। तो अब हम देखते हैं कि हमें ग्रेवी के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमें चाहिए गार्लिक, करी लीव्स, स्प्रिंग अनियन गार्निशिंग के लिए, बेल पेपर, कॉर्नफ्लावर, पिंच ऑफ रेड कलर, शेजवान चटनी एंड केचप। शेजवान चटनी में यहाँ पर चिंग्स की यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो आपकी जो भी फेवरेट है वो यूज़ कर सकते हो। तो ये है हमारे ग्रेवी के इंग्रेडिएंट्स। अब हम देखते हैं कि इसे बनाना कैसे है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी चिकन अच्छे से मैरिनेट हो गई है। हमने इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रूम टेम्परेचर पर रख दिया था। अब हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर पैन लिया है और उसमें ऑयल लिया है, जिससे कि ये फ्राई हो जाए। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। हमें ऑयल को अच्छे से गर्म करना है। सो हमें इस तरीके से चिकन को फ्राई करना है और ये अच्छे से पक न जाए तब तक फ्राई करना है हमें इसे। अब हमारी चिकन फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये हमारी चिकन रेडी है। अब हम इसकी ग्रेवी की तैयारी करेंगे। तो हमने इसमें से तेल कम कर लिया है, अब उसी तेल में बना सकते हैं। तो चलिए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन। और अब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लावर। उससे हमें थोड़े पानी में मिक्स कर लेना है। अब हमें उस घोल को धीरे धीरे करके ऐड करना है, ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। ये अब हमारी ग्रेवी रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे रेड कलर,
अब हमारी चिकन रेडी है। अब हमें इसे लास्ट में स्प्रिंग अनियन से गार्निश करना है और इसे गरम गरम सर्व करना है। इस ग्रेवी को आप रोटी, बटर नान के साथ आप खा सकते हैं और आप एंजॉय कर सकते हैं। सो ये हमारी चिकन रेडी है। अब हमें इसे सर्व करना है।